नमस्कार दोस्तों, एक और वीडियो लेके आ रहा हूँ और सेम मैं बबलू जी की गैराज पे आया हूँ, जिसका वीडियो आप पहले देख चुके होंगे। मैं ऊपर लिंक डाल रहा हूँ, उसमें आप उस वीडियो को देख लेना। और अभी मैं फिर से गाड़ी लेके आया हूँ। एक प्रॉब्लम आ रही थी, जब मैं इसको चलाता हूँ तो ड्राइवर साइड थोड़ी खटर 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 इस तरह की आवाज़ आ रही है। कहते हैं जैसे आपका शरीर आपको बताता है ना कि भाई पेट दर्द हो रहा है, घुटना दर्द हो रहा है, कोई भी चीज़ शरीर में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आपको पता होता है कि भाई कुछ होने वाला। आपका शरीर आपको हिंट देने लगता है। उसी तरह गाड़ी भी आपको हिंट देती है कि भाई मैं पुरानी हो गई हूँ, थोड़ा सा केयर करो, ये प्रॉब्लम हो रही है। तो अभी मैंने कोई खटखट की आवाज़ आ रही थी, बहुत अनोइंग सा था। वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग दोस्तों अगर इस तरह की प्रॉब्लम हो तो पैनिक नहीं होना है, और क्या प्रिकॉशन रखना है और क्या करना है वो आपको इस वीडियो के थ्रू पता चल सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंजॉय करें। सो दोस्तों एक्चुअली हमने देखा जहाँ एक बुश होती है, ये बुश है। कई बार क्या होता है कि इस पार्ट में जो है इसके अंदर रबड़ होता है, वो रबड़ कट जाता है तो उसकी भी आवाज़ आती है। पर हमने ये चेक किया है, बुश में कोई इशू नहीं है, इसमें कोई भी मोशन नहीं है, फ्री मोशन। तो बुश ठीक है। लिंक रॉड में ही हो सकता है थोड़ा प्रॉब्लम, बट वो भी एक बार चेक कर रहे हैं। तो क्योंकि मेजर आवाज़ आती है, एक बुश की होती है, शॉकर की होती है। शॉकर ठीक है इसके, और बुश में कोई आवाज़ है नहीं। और बुश मैंने एक्चुअली एक जो सर्विस थी उसमें मैंने इसको चेंज भी करवाया था बुश को, तो मुझे लग नहीं रहा कि बुश में भी दिक्कत है। वो मैंने चेक भी कर लिया। एक बार ये इसको लिंक रॉड को एक बार और चेक कर लेते हैं खोल के, तो उससे क्लियर हो जाएगा। तो आयुष, क्लियर हुआ कि क्या दिक्कत है? लिंक रोड इसकी ख़राब है। लिंक रोड कैसे पता चलता है कि लिंक रोड ख़राब है, ताकि मेरे व्यूवर्स को पता रहे? ये हमारी जो लिंक रोड होती है, ये हमारी ये नॉर्मल ऐसे ऐसे इस तरफ को ऐसे ऐसे हिलती है। अच्छा। ऐसे ऐसे हाँ। लेकिन इसका जो नीचे वाला हिस्सा है वो हमारा ऐसे अंदर बाहर को हो रहा है। अच्छा, तो ये आवाज़ तो भी ये उसी से आ रही आवाज़ हाँ इसी से बनती है। ओके, चलो आयुष ने इस चीज़ को पकड़ लिया है कि लिंक रॉड ही ख़राब है। ये इसका स्क्रू काफ़ी टाइट हो रहा है, तो निकालने में थोड़ा तो एक स्प्रे लगा रहे हैं ताकि वो थोड़ा जंग को रिमूव कर दे। उठाने भी दिक्कत ना, पहिए चलने में आवाज़ आ रही है। हालत होता है। तो ये जितने भी पेच और लोहा उस पर स्प्रे डाल के जंग हटाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इजीली वो निकल पाए। तो वही सबसे मुश्किल बात ये नीचे वाले स्क्रू को खोलना है। ऊपर तो निकल गया आराम से, जैसा आप देख सकते हो। नीचे वाला बहुत मुश्किल है, कई तरफ से इसको पकड़ना पड़ रहा है, इसको रिलीज करना पड़ा, उसके बाद अब ये स्क्रू जब अब जाके थोड़ा लूज हुआ और निकल रहा है। देखो ये एक्चुअली हमने इसे निकाल लिया है पूरे। ये लिंक रॉड होता है पूरा, जो आपके शॉकर के साथ लगा रहता है सपोर्ट के लिए। अभी आप इसमें देखोगे ना, ये फ्री प्ले है। ये जो है ना, ये एक्चुअली आवाज़ तो यही है जो इतनी तेज़ आवाज़ कर रहा था, जो खटर खटर ये पूरा। हाँ। देखो दोस्तों, एक छोटी सी चीज़ मगर आपको गाड़ी चलाने में कितना इरिटेट करती है ये चीज़ें। तो मेन यही प्रॉब्लम है इसमें। सो दोस्तों ये देखो, जैसे अभी आपको दिखाया मैंने कि दोनों मतलब दो पार्ट चेंज होते हैं इसके, दोनों ही चेंज होते हैं दोनों तरफ के। और ये एक तरफ का तो हमने लगा दिया जिधर का खोला हुआ था। तो अब इसके साथ भी जो दूसरे साइड का व्हील्स है, फ्रंट व्हील है, उसमें भी हम इसको चेंज करेंगे। क्या होता क्या है कि अगर आप कोई एक चेंज करोगे तो बैलेंसिंग प्रॉब्लम हो सकती है, और दूसरी चीज़ क्या है कि एक पुरानी और एक नई रहेगी तो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इस वाले में ऐसा नहीं है। आपके जब भी आप ये खरीदोगे, दोनों की किट साथ आती है। जो ये पैकेट आप दिखा रहे हैं, ये किट साथ ही आती है, दोनों तरफ की आती है पेयर में। एक वहाँ रखा हुआ है, आप देख लोगे, एक यहाँ रखा हुआ है। ये सामने आपने देखा एक रखा हुआ है, जो दूसरी साइड हम अपने व्हीकल में लगाएंगे, और एक इस तरफ की ऑलरेडी लगाई जा रही है। जब पूरे गाड़ी में सिर्फ वही रॉड चमक रहा है, सब गंदी हुई पड़ी है। ये आप देख रहे हो, पूरी व्हील निकाली थी, जो आपने पूरा प्रोसेस देखा था जिसमें कि खोला गया था। अब ये पूरा लग गया है। ये अब सेम यही चीज़ दूसरी तरफ भी की जाएगी, जो एक किट है, ताकि बैलेंस प्रॉपर रहे। और जो पुरानी वाली थी, अगर आप देखोगे, ये मैं पुरानी वाली दिखाता हूँ, आप इसकी थिकनेस देखो। जो ओरिजिनल आती है ये थोड़ी सी मतलब पहले से पतली है। तो अभी हमने इसमें क्या किया, इसमें हमने थोड़ी हैवी वाली लगाई हुई है, थोड़ी मोटी लगाई है, ताकि मतलब ऐसा लगता है कि जितना लोहा हैवी हो उतना अच्छा है। तो इसमें हमने ये वाला लगाया, और सेम दूसरी तरफ भी लगाई जाएगी। अभी ये हमने उस साइड का चेंज कर दिया था, ड्राइवर साइड जिसमें प्रॉब्लम थी। अब उसकी पैड डाली, क्योंकि दोनों ही ये चेंज करा रहे हैं, दोनों ही तरफ का। तो ये अब आप देखो, लेफ़्ट प्रोफाइल में से जो लेफ़्ट व्हील है ड्राइवर आगे की, उसका अब खोला जा रहा है। मैं आपको डिफरेंस दिखाऊँगा कि क्या है, क्योंकि ये वाली पहले ठीक थी और दूसरी वाली ख़राब हो गई थी। तो अभी मैं आपको दोनों को ही सामने रख के एक बार डिफरेंस दिखा दूंगा कि क्या डिफरेंस होता है दोनों में, जो सही है और जो ख़राब थी।
ये आपके सामने ये दोनों रॉड पड़ी हुई है। बेसिकली इसको स्टेबलाइज़र रॉड भी बोलते हैं, स्टेबलाइज़र लिंक रॉड। तो आप जेनरिक लैंग्वेज में इसको स्टेबलाइज़र लिंक रॉड ना बोल के ये लोग लिंक रॉड बोलते हैं। बेसिकली ये दो चीज़ों के बीच लिंक का काम करता है, इसलिए लिंक रॉड। तो आप जो देख रहे हैं मेरे सामने, ये वाली है जो कि मतलब ख़राब है, और वो दूसरे साइड की भी साथ में रिप्लेस करवाई है, तो वो भी है। मैं आपको बताता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या होता है। आप अगर देखेंगे तो इसमें देखो ये पूरा घूम पा रहा है। ये एक्चुअली ये जो ना ये प्रॉब्लम है, ये फ्री हो गया है। ये ऐसा नहीं होना चाहिए। ये है ये एकदम फ्री होने का टाइट है, तो ये ऐसा होना चाहिए एकदम, मतलब बिल्कुल भी आप हिला लो नहीं हिलेगा। ये चीज़ सेम, ये देखो कितना भी मैं इसको दबा लूँ ये नहीं होगा। तो ये है इसकी मेन चीज़ें हैं। तो मैंने दोनों ही तरफ की रिप्लेस करवा ली है इसकी, और इधर की हो गई और उधर भी उन्होंने रिप्लेस कर ही दिया है ऑलमोस्ट। यार गलत टाइम पे बारिश होने लग गई। वेदर देखो यार पूरा बारिश वाला, और होने भी लग गई बारिश स्टार्ट। भाई काम करते हुए बारिश स्टार्ट हो गई। भाई फिर भी लगे पड़े हैं इसको काम करने में कि फिनिश करके ही आऊँगा। ये अभी अचानक से बहुत तेज़ बारिश हो गई सडनली।